हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप लोग। एक बार फिर से मेरे चैनल टेक्निकल एसके जोशी में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये हमारा जो चाइना का फ़ोन है ये चार्ज नहीं हो रहा है, तो इसका चार्जिंग सॉकेट हमको किस तरीके से चेंज करना है ताकि फ़ोन हमारा चार्ज हो जाए। ये आप देख सकते हैं चार्ज नहीं हो रहा है बिल्कुल भी। तो फ्रेंड, हम इसको खोल लेते हैं फ़ोन को, और खोलने के बाद फिर देखते हैं चार्ज क्यों नहीं हो रहा है। इसके चार्जिंग सॉकेट में प्रॉब्लम है या और कुछ प्रॉब्लम है। तो इसको हम खोल लेते हैं। मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ और आगे बढ़ा देता हूँ। फ्रेंड, बहुत बार होता ये है कि इसमें चार्जिंग सॉकेट में पानी लग जाता है, अंदर डस्ट लग जाती है, उस वजह से भी ये चार्ज नहीं हो पाता है। और कभी कभी क्या होता है चार्जिंग सॉकेट टूट जाता है, अलग हो जाता है, उस वजह से चार्ज नहीं हो पाता है। फ्रेंड, तो इसको पूरा कंप्लीट हम खोल लेते हैं व्यवस्थित तरीके से, उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। तो फ्रेंड, ये हमारा चार्जिंग सॉकेट है। तो फ्रेंड, ये उचका हुआ ख़राब अलग ही दिख रहा है हमको, तो हम इसको निकाल देते हैं। ये देख सकते हैं आप चार्जिंग सॉकेट निकालने का तरीका मेरा। फ्रेंड, कोई मशीन वशीन की ज़रूरत नहीं है और प्रिंट भी इसकी पूरी साबुत निकली हुई है। आप ये ट्राई बिल्कुल ना करें, आप HMD मशीन से ही इसको निकालें तो बेटर रहेगा। फ्रेंड, तो मैं थोड़ा सा इस पर पेस्ट लगा के इसको क्लीन कर लेता हूँ, और क्लीन करके फिर इसमें हम चार्जिंग का सॉकेट जो है फ्रेंड दूसरा डाल देते हैं। और दूसरा चार्जिंग का सॉकेट डालने के बाद देखते हैं फिर ये चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है।
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन चालू हो चुका है और इसको मैं चार्ज लगा के दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये चार्ज हो रहा है। ये हमारा फ़ोन बढ़िया तरीके से चार्ज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है फ्रेंड। ये केबल हल रही है मेरी वैसे, तो मैं इसको व्यवस्थित लगा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये फ़ोन हमारा चार्ज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब मैं इसको कस देता हूँ। फ्रेंड कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।